नमस्कार दोस्तों, राम राम। ये देखिए यहाँ पे जो ट्रैक्टर अटक गया है और ये कंपेन यहाँ पे जोर लगाएगी। अब ये टूचन होगा, यहाँ पे निकलेगा ट्रैक्टर। ये वाला ट्रैक्टर लगाया था अभी 855, इससे निकली नहीं थी। ये टाइट होगी कंपेन से। अभी टूचन टाइट हो रही है। ट्रैक्टर स्टार्ट हो चुका है। टूचन टाइट होगी अब धीरे धीरे। अब पूरा जोर लगेगा एकदम। ये वो निकल गया। ये बस अब आगे तक जाएगी ये। धान भी मेरे हिसाब से पूरा भरा हुआ है। ये रोड पे आके निकालेगी यहाँ पे। निकल गई। आपको मज़ा आया नहीं आया इस बारे में कमेंट करके बताएं। और यहाँ पे पूरा जोर हो रहा है। निकल गई। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें और कमेंट करके बताएं कैसी वीडियो लगी। ठीक है, धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के बाद।